ये वीडियो का डिस्क्लेमर है, मुझे नहीं पता मैंने इस वीडियो में क्या क्या किया है, लेकिन इसमें मैंने बहुत कुछ किया है। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना क्योंकि एंड में रैपिड रोस्ट भी मिलेगा। देखो देखो वो आ गया। हाँ आ ही गया यार, एक बार फिर आ गया हूँ मैं नासिर खान जान उर्फ नासिर नागाना जान के साथ। और बकचोदी कैसी चल रही है बकचोदी? बाबा जी आपने तो ये डायलॉग बोलना बंद कर दिया था। अरे रोवो, तूने वो सुना नहीं क्या? ओल्ड इज गोल्ड। फिलहाल तुम्हारी बकचोदी तो अच्छी चली रही होगी पर मेरी अच्छी नहीं चल रही, क्योंकि जैसा कि हम सबको पता है जियो बंद हो चुका है, या चल भी रहा है नहीं भी चल रहा है पता नहीं, 50-50 रेशियो चल रहा है जो भी है। पर फिलहाल इसको साइड में करते हैं, बात करते हैं नासिर खान जान की। हालांकि सबको पता है कि इसको पूरी फेसबुक जानती है, पर शायद यूट्यूब पे इतने लोग नहीं जानते, लेकिन इसको भी साइड में करते हैं, हमें उसको जानना ही नहीं। मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है क्योंकि इसने हमारी लेजेंड सिंगर लता मंगेशकर जी को बुढ़िया बोला और उनकी बेइज्जती की है, उनके गाने की बेइज्जती करी है, उनके टैलेंट की बेइज्जती की है। तो ये देख के यार मुझसे तो रहा नहीं गया, और फिर जो मेरे मुंह से बड़े बड़े गालियां निकली है ना, वो मैंने डिलीट कर दी। वो मैंने डाली ही नहीं है इसमें। मैंने कहा गाली नहीं डालूंगा, बिना गाली के रोस्ट करूंगा, गाली डालनी ही नहीं है यार, हम ऐसे भी इसकी ले लेंगे, टेंशन ना लो। तो बकचोदी का तड़का मार के वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, लता के सॉन्ग है, वो बूढ़ी सी सिंगर जो है ना, तो मैंने सोचा कि उससे तो मेरा वॉइस अच्छा है। लता मंगेशकर है, वो क्या है, वो बूढ़ी सी खातून है। क्या बोला, बुढ़िया सी खातून? अबे वो 100 साल के बुड्ढे जैसी शक्ल है तेरी, और सेकंड क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जैसी अकल है तेरी। साले तेरे से डबल उम्र की होंगी लता जी, लेकिन फिर भी तेरे से कई ज्यादा खूबसूरत दिखती हैं। और तू तो अभी से ऐसा लगता है जैसे कि पता नहीं 100 हिजड़ों का बाप हो तू। शक्ल पे झुर्रिया, बाल सफेद। किसी को कुछ कहने से पहले एक बार अपना चेहरा तो देख। मैं लता को चैलेंज कर रहा हूँ ना, क्योंकि वो से तो मेरा वॉइस अच्छा है। और साले तू चैलेंज दे रहा है लता जी को? तू, ये तो वही बात हो गई, गांड में नहीं कूदा लंका में कूदा। अबे गाना तो छोड़, पहले बोलना सीख ले। तेरे गाना सुनने से बेहतर है कि मैं ताहिर शाह के गाना सुन के मर जाऊं। लग जा गले फिर ये हंसी, शायद फिर इसी जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले। ओ भाई कसम से क्या गाया इसने, सच बता रहा हूँ ये गाना सुनने के बाद मैंने किस तरह से झेला मैं ही जानता हूँ, और मैं गाली नहीं दे पा रहा। पर यार तुम लोग खुली छूट है, मेरा कमेंट सेक्शन पूरा गाली से भर दो, मुझे कोई परवाह नहीं पड़ेगा, लेकिन दे दो बस। मैं नहीं दे पा रहा, तुम लोग गाली जरूर दे दो इसे कमेंट में, मैं हर एक कमेंट में गाली चाहता हूँ इसके लिए। लता मंगेशकर जो कि मेरे लिए एक काबिल एहतराम शख्सियत है, और वो मेरे लिए मेरी माँ जैसी है, और मैं हमेशा उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ और करता रहूंगा, और मैं अपोलोजाइज करता हूँ। बस यार अब बहुत हो गया, इन लोगों ने धंधा बना लिया। बहनचोद पहले गाली दे दो, उसके बाद सॉरी बोल दो, किस्सा खत्म। न अंग्रेज तो चले गए साले, अपनी अंग्रेजी छोड़ के चले गए, सॉरी अपनी पिछवाड़े में डाल ले। अब तूने मेरे अंदर का अपराचित बाहर निकाल दिया, अब निकलेंगी गालियां, अब माँ की चूत, अब कुछ हो जाए। तो अब आ जाओ यार सबसे पहले इस प्राणी की थूत पे। इसकी थूत देख के मन तो करता कि मैं इसके मुंह पे मूत दूं। मेरे घर का टॉयलेट भी इसकी शक्ल से ज्यादा क्लीन है। कोई इसको एसिड इसके घर पे कुरियर कर दो जल्दी से, ताकि अपने फेस को वॉश कर सके एसिड से, तब जाके इसकी शक्ल में तरावट आएगी, तरावट। इस गधे की गांड ने पूरे फेसबुक पे गंद मचा रखी है, लेकिन यही मैं अपनी वीडियो में एक गाली दे दूं तो वो गलत है। इससे देखो ये ऐसे गाजर खा रहा है जैसे ना जाने कितने लौड़े चूस ली हो। अबे भोसड़ी के, तू पहले मुझे ये बता, तू गाजर खा रहा है या ऐसा दिखा रहा है कि जैसे लौड़ा चूस रहा हो किसी का? माना हमें पता है तू लौड़ा चूसता है दिन रात, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं तू ऑन स्क्रीन लौड़ा चूसते हुए दिखाए गाजर को लौड़ा समझ लेगा ना भैया, ऐसे नहीं करते, गलत बात, फेंक दे इसे। ये तो हमारा गुस्सा है क्योंकि इसने हमारी लता जी को ऐसा बोला, लेकिन पता तुम्हें कि फॉरेन के लोग इसे देख के कैसे रिएक्ट करते हैं? नहीं तो चलो मैं दिखा देता हूँ। कार्रवाई हो गई थी, और रैपिड रोस्ट। नासिर खान जान। ना खान ना पान फिर कैसे है तुझ में जान,
हाय गाइस, हाउ आर यू? मेरा गान फट गया। मैं हूँ हमजा यूसुफजई। कल की खबर होगी तू मर गई खा के खट्टी दही। कमेंट्स अक्सर होते हैं ना, उसमें भी लोगों का प्यार मौजूद है, बहुत ज्यादा। अबे वो प्यार के रूप में बलात्कार है, तो ज्यादा खुश मत हो। तकरीबन पूरी फेसबुक ही इनको जाना करती है। हाँ, ये तो मार्क जकरबर्ग की खाला की बेटी है ना। तो आप लोग मुझसे सीखे नासिर खान जान से मॉडलिंग। जिस दिन मॉडलिंग करियर की माँ बहन एक करनी होगी ना, उस दिन तेरे पास जरूर सीखने आऊंगा। किसी रोज तुमसे मुलाकात होगी। उस खुराफात के बाद मेरी वो आखिरी रात होगी। मिल गई, मुझे सिक्योरिटी भी इंशाल्लाह मिल जाएंगी। हाँ, ये बात तूने सही कहा, क्योंकि लड़कियां तेरी इज्जत लूट लेंगी। सारी लड़कियां तेरे पीछे ही पड़ी रहती हैं। तुझे इस तरह गाजर खाता देख, मैं गाजर खाना तो दूर उसका नाम लेना भी पसंद नहीं करूंगा। अबे जितनी आसानी से बिना चबाए निकल तो लिया, उतनी ही आसानी से बिना पचाए निकाल के दिखा तो जानू। मुझे पता है यार, ये वीडियो उतनी फनी नहीं हो पाई है, लेकिन फिर भी क्या करूं यार, मेरे को गुस्सा आ गया था इसका रोज देख के। ये वीडियो मैंने भी बहुत जल्दी बनाई है, क्योंकि एक बंदे ने मुझे टैग किया ट्विटर पे, राहुल ने। और अगर आप लोग को भी ऐसी कोई वीडियो बहरन सी या वाहियात वीडियो मिलती है ना, तो यार मुझे कहीं भी शेयर कर सकते हो। फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे। अच्छा हाँ, इंस्टाग्राम पे लिंक सेंड नहीं होता, लेकिन चलो फेसबुक पे और ट्विटर पे तुम लोग मुझे सेंड कर सकते हो। अबे देख क्या रहा है, जल्दी से लाइक कर दे वीडियो को, और सब्सक्राइब भी कर दे अब लाइक कर दिया है तो, वरना ऐसे ही पकाता रहूंगा मैं, जाने वाला नहीं हूँ। चल अब सब्सक्राइब तो कर दिया, शेयर भी कर दे अपने दोस्तों के साथ, कर दे।